450 আর এখানে আইছে কত 300 এখন কি করবি आईसी चेंज होगा आईसी चेंज होगा ना इतना टाइम क्यों लगता है बोलने में तुम लोग को सोच के बोलना अगर जीआर में कुछ भी प्रॉब्लम हुआ तो आईसी से होगा ना जीआर कहाँ से आता है आईसी से तो जीआर उल्टा पुल्टा आ रहा है तो आईसी चेंज होगा उसमें और क्या है वो पता चल गया हाँ वो पता है ठीक आईसी चेंज क्या नहीं हुआ तो क्या हो जाएगा अभी बोलो वो लाइन चेक करेगा हाँ टीवीएस टाइम चेक करेगा कैपेसिटर तो कर लो बस हो गया उतना ही तो इससे ज्यादा कुछ होगा नहीं ठीक है ना तो अभी तुम लोग क्या सीखा दिमाग में ये घुसाओ कि यार स्पीकर का जो जगह है वहां पर जीआर सेम आएगा ये चीज घुसा कर रख दो ना सीखने का क्या है दोनों में जीआर सेम आएगा ये मेन चीज है हाइट में भी सेम आएगा सब में सेम आएगा रिंग आर माइक सेम आएगा है जेबल सेम आएगा कौन जगह था स्पीकर और स्पीकर लाउड स्पीकर है माइक के पहले पहले लाइन रखो माइक में ग्राउंड भी है ना इसमें नहीं है इसमें ग्राउंड राउंड नहीं है ये दोनों में वैल्यू आएगा प्लस माइनस है स्पीकर के हिसाब से लेकिन दोनों में वैल्यू आएगा जीआर सेम आएगा स्पीकर और लाउड स्पीकर स्पीकर और लाउड स्पीकर ठीक है ये 3 नंबर था স্পিকার আর লাউড স্পিকার যেটা তার থাকে ওখানে কিন্তু লাল আর কালা থাকে থাকে না কিন্তু কিন্তু ওইটা গ্রাউন্ড নাই এখানে বুঝছো কথা ওইটাতে ग्राउंड নাই এটা दोनोंটা দেখি আইবো दोनों में जीआर वैल्यू आएगा और दोनों में जीआर वैल्यू सेम आना चाहिए समझ में आ रहा है और जीआर में 19-20 हुआ मतलब आईसी से प्रॉब्लम है और अगर शॉर्ट हुआ तो कोई कंपोनेंट शॉर्ट होगा मतलब पैरेलल में शॉर्ट है और अगर ओपन हुआ जब पर समझ में आ रहा है इतना तुम लोग करेगा अब तुम लोग का क्या प्रॉब्लम होगा जैसे पोको का मोबाइल में साउंड नहीं आता है क्या नहीं आता है साउंड नहीं आता वो प्रॉब्लम होता है सीपीयू से होता है कहां से होता है वो सीपीयू इसके बारे में डिटेल्स में जब तुम लोग को आईसी के बारे में बताएगा तो तुम लोग को बताएगा ठीक है ना ये हो गया तुम्हारा जैसे एक नॉर्मल जो डेली आता है डेली प्रॉब्लम जो होता है डेली जो प्रॉब्लम हम लोग फेस करते हैं ना इस टाइप का प्रॉब्लम तुम लोग को मिलेगा और ऑडियो प्रॉब्लम तुम लोग को मिलेगा नहीं सिर्फ वाटर डैमेज मोबाइल अगर आया मिलेगा या फिर पोको रेडमी में जो कॉमन फॉल्ट है जो तुम्हारा सीपीयू ड्राई हो जाता है ठीक है लेकिन नॉर्मली मोबाइल में ज्यादा से ज्यादा तुम लोग को मिलेगा चार्जिंग प्रॉब्लम माइक प्रॉब्लम डिस्प्ले प्रॉब्लम नेटवर्क प्रॉब्लम उसका बाद में ग्राफिक्स प्रॉब्लम लाइट प्रॉब्लम ये सब बहुत कॉमन है आएगा लेकिन ऑडियो प्रॉब्लम नॉर्मली आईसी से उतना ज्यादा नहीं आता है जैसे जो गाना ज्यादा सुनता है वो फट जाता है या फिर डस्ट साफ कर देने से साउंड फटाफट साउंड है साफा कर दिले ओके जो अभी ज्यादातर प्रॉब्लम हम लोग को क्या मिलता है फटाफट साउंड तो उसको खोल के या फिर वो तार वाला ब्रश नहीं है साफा कर दो हो जाता है और नहीं तो रिंगर चेंज नंबर 2 रिंगर चेंज और ये जो अभी तुम लोग को डिस्कस किया ये प्रॉब्लम मिलेगा वाटर डैमेज से जो ओएल शॉर्ट ये सब आएगा वाटर डैमेज में आएगा ठीक है और एक प्रॉब्लम मिलेगा जो तुम लोग को बताया अभी जैसे पोको और रेडमी मोबाइल ना उसमें आएगा सीपीयू से उसमें कहां से आएगा सीपीयू ड्राई हो जाता है तो साउंड नहीं आता है पोको X2 पोको X3 रेडमी का भी बहुत सारा मॉडल उसमें क्या करना पड़ेगा सीपीयू रिवॉल्व प्रॉब्लम सॉल्व समझ में आ रहा है उसमें तुम्हारा जीआरपीआर ओके दिखाएगा क्या दिखाएगा जीआर ओके दिखाएगा लेकिन नहीं आएगा तब तुमको समझना पड़ेगा प्रॉब्लम सीपीयू से वो पोको और रेडमी का मोबाइल ये याद रखना पड़ेगा क्योंकि कुछ प्रॉब्लम ऐसा आता है जो तुम्हारा क्या है ना वो भाइरास जैसा ভাইরাস যখন আয় তখন ওই ভাইরাস মানে কি জ্বর কিন্তু জ্বরের মেডিসিন কাম করে না ভাইরাস হলে কি হয় জ্বরে তো হয় না কিন্তু জ্বরের মেডিসিন কি হয় কাম হয় তার মানে এটা লাগে আপনি আলাদা একটা মেডিসিন দিতে লাগে তো সেম এই ফর্মুলা তোর কাম হইব না জিআর এর সব ওকে হইব তখন কি কথা বলবো সিপিইউ রিবল হ্যাঁ
কি ওইটা হলো তোর এরকম এরকম কখনো কখনো কিছু प्रॉब्लम आए जिसका माने उसका सॉल्यूशन दूसरा जगह में रहता है तो वो तुम लोग को पता चल जाएगा जैसे तुम लोग को अभी हम लोग जैसे मेन ग्रुप है ना कुछ नया प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन वो तुम लोग को अपडेट मिलते रहेगा जी ग्रुप ऑलरेडी हम लोग का है उसमें कम से कम मोर देन 200 स्टूडेंट है तो उस ग्रुप में जो नया नया कुछ भी आएगा ना वो तुम लोग को मिलेगा जैसे अभी बता दिया अभी इन फ्यूचर कुछ आया नया कुछ सॉल्यूशन आया वो तुम लोग को उधर में फ्री में मिल जाएगा ठीक है अब ये जो तुम लोग को स्पीकर के बारे में बोला ये जो लाउड स्पीकर ये चीज तुम लोग चेक करना सकेगा कि नहीं सकेगा ये एकदम इजी है लेकिन ठीक है ना और जो माइक है ना माइक के बारे में इस सर माइक के क्लास आगे हुई ছিল নাকি है माइक के क्लास कल के कराई चलो है माइक के बारे में बता देगा लेकिन ये सब जो है ना ये जो माइक का प्रॉब्लम जब आता है ना मतलब 99% माइक ही चेंज करने से प्रॉब्लम सॉल्व होता है माइक के प्रॉब्लम হলে কি হয় माइक चेंज प्रॉब्लम सॉल्व और যদি জ্বলে পড়া মোবাইल अभी माइक चेंज किया सॉल्व नहीं हुआ तो नेक्स्ट स्टेप क्या है फिर नेक्स्ट स्टेप क्या है माइक तुमने चेंज किया लाइन चेक करना हाँ समझ में आ रहा है सब जगह पे सेम फॉर्मूला है डिस्प्ले चेंज किया काम नहीं हुआ फिर क्या था जीआर वैल्यू सेम माइक चेंज किया नहीं हुआ अभी माइक का जो है ना जैसे माइक तुम्हारा ये देखो ये माइक आ गया 4 बॉल ठीक है ना 2 हो गया तुम्हारे जैसे ग्राउंड जीडी ना तो ये दोनों में बी आएगा और इसमें तुम्हारा जीआर आएगा ठीक है ना कभी कभी 2 में जीआर आता है कभी कभी 1-2 में आता है 1-2 में नहीं आता है इसका बारे में डिस्कस करेगा 1-2 में वोल्टेज आएगा ठीक है ना 22 लाइन होता है ठीक है तो ये जो लाइन जब लाइन चेक करने का बाद आएगा तब तुम लोग क्या करेगा फिर लाइन कहां से चेक करेगा बोर्नियो খোলার পরে তো কয় যাবে না কোন লাইনে কি है वो है कि नहीं तो ये स्टेप तुम लोग भूलना नहीं ये फोन करके मत पूछना कि सर मैंने स्पीकर चेंज किया अभी क्या करूं हैं बोले डिस्प्ले लाइट है ना सर डिस्प्ले चेंज যখন কি করুম এটা কইতে লাগে क्या अभी भी ऐसा स्टूडेंट है तो ग्रुप में सर एक मोबाइल आया डेड है क्या करूं वीडियो बना के देते डीसी मीटिंग बस है ना एरকম গ্রুপে মিলে তোরা না এই যে यार না না মানে মোবাইল ডেড মোবাইল আইছে মোবাইল খোলা নাই কোনো চেক ফেক নাই স্যার ডেড এসে কি করব हाँ राइट तुम लोग कैसा करेंगे क्या हो सकता है कभी अगर होने से हम तो नहीं करेगा तो तुम ऐसा करेंगे सर माइक कस्टमर बोला माइक काम नहीं कर रहा है क्या करूं पहले सब देख लेगा उसके बाद में पहले सबसे पहले भाई माइक चेंज करो ठीक है ना माइक चेंज करने में एक चीज तुम लोग ध्यान रखना ये मैं मेन चीज बता रहा हूँ ना माइक तुम लोग फर्स्ट टाइम जैसे ये 4 जियो का देखा ना माइक ऐसा पहले तुम लोग ऐसा जंपर मार के लगाओ उसको हिट मार के मत लगाओ चकता तार झलाई मेरा झलाई दिया लगा तो चेंज नहीं करेगा ऐसे लगा देगा ओपन माइक खोल दिया मतलब हिट मार के मत लगाओ फर्स्ट टाइम আমাকে জাম্পার করে শিখাইছে মাইক করে লাগাই अच्छा पहले मैं क्यों जंपर देके लगाने के लिए बोल रहा हूँ हिट में से माइक डैमेज होता है ना कभी 5 मिनट क्यों? माइक का हाँ हाँ क्योंकि तुम लोग नया है हिट देगा माइक खराब हो जाएगा तो तुम लोग कंफ्यूज हो जाएगा तो ওইটাছে না सोचेगा कि স্যার তিনটা মাইক চেঞ্জ করছি পাঁচটা মাইক চেঞ্জ করে ওইটাছে না মাইক খারাপ হইতাছে না তো লাগাইতে বললে তো বুঝতে পারবি না প্রথম সর্বপ্রথম কি করবি জাম্পার দিয়ে লাগাবি জাম্পার দিয়ে লাগাই দিছি কাম করতেছে হিট মেরে লাগাই দিছি কাম তো তার মানে কি মাইক লাগাইতে অসুবিধা হইতেছে মাইক तो ठीक है ना ये करना तुम लोग क्योंकि हम लोग खुद जब फर्स्ट माइक लगाना किया हम लोग जंपर से ही किया अभी काम करते करते वो अभी हो गया टक करके हो जाता है हां জাম্পার লগাই পেলাই ঠিকই আছে হিট লগাই পিছত বেয়া হৈ আছে তাৰ পিছত কি কৰিবি তেতিয়া হিট লগাই তো আমাৰ দ্বাৰা নহয় আছে মানে नहीं अभी वो चीज प्रैक्टिस में डिपेंड करता है तो अभी तुम लोग इसको जंपर लगा के भी टैप लगाया कस्टमर को दे सकता है कोई प्रॉब्लम नहीं সেইটোৱে কৰিব फर्स्ट टाइम भाई हम लोग मैं खुद किया हूं अब सर का पता नहीं सर अपने করছেন माइक কোন সময় जंपर दिया लगाइছেন नहीं लगा लेकिन मैंने खुद लगाया
তারা আলট্রা এইটোৱে প্রো কৰিব লাগিব যদি নোৱাৰো প্ৰথম उपाय नहीं है फर्स्ट टाइम जैसे कस्टमर आया ठीक है फर्स्ट टाइम जब कस्टमर आया अभी तुम्हारे जैसे एक माइक लगाया 2 माइक लगाया 3 माइक लगाया नहीं हुआ तो तुम क्या करेगा हाँ लास्ट उपाय यही है फास्ट वही करेंगे सर माने फर्स्ट टाइम क्योंकि जब तुम लोग फर्स्ट करेगा तो हीट का बैलेंस नहीं रहेगा ना तो ऐसा प्रॉब्लम आएगा तो जंपर लगाएंगे करके दे देना फर्स्ट टाइम ठीक है क्योंकि जब जियो का फर्स्ट टाइम जब माइक निकला था बहुत खराब होता था पहले ठीक है ना और कभी कभी डुप्लीकेट माइक भी काम नहीं करता तो ओरिजिनल लगाना पड़ता है स्क्रैप बोर्ड से स्क्रैप बोर्ड नहीं